सुंदरबन जंगल में सेठ कालू कौवे का एक बहुत बड़ा जामुन का खेत था, जो उसकी नौकरानी रानी चिड़िया संभाला करती थी। कालू कौवा बीच बीच में जामुन के खेत को देखने के लिए आ जाया करता था। क्यों रानी चिड़िया, सब कुछ ठीक तो है ना? सेठ जी, सब कुछ ठीक है। मैंने कल ही कीड़े मारने वाली दवाई डाली है खेत में। और रानी चिड़िया, जो मैंने कल नए बीज लाके दिए थे वो कैसे हैं? सेठ जी, वो बीज तो और भी अच्छे हैं। उन बीजों के पेड़ों से तो और मोटे मोटे जामुन उगाए हैं। अरे वाह, तब तो बहुत अच्छी बात है। तुम्हें जामुन के अधिक पैसे मिलेंगे। कालू सेठ ने रानी चिड़िया को अपने खेत में देख रेख करने के लिए रखा था। रानी चिड़िया एक बहुत ही अच्छी किसान थी, पर उसके पास खुद की जमीन नहीं थी, जिसकी वजह से वह सेठ कालू कौवे के खेत में ही काम किया करती थी और सेठ उसे महीने का तनख्वाह दिया करता था। एक दिन की बात है, जब रानी चिड़िया खेत में पहुंची तो उसने देखा कि खेत से बहुत सारे जामुन के गुच्छे गायब हैं। अरे ये क्या, कल तो मैंने यहाँ पर बहुत सारे जामुन के गुच्छे देखे थे, पर आज यहाँ एक भी नहीं है। कहीं मुझे कोई वहम तो नहीं हुआ था। खैर छोड़ो, जाने दो, मुझे ही कोई गलतफहमी हुई होगी। रानी चिड़िया ने इस बात को कुछ खास ध्यान नहीं दिया और वापस अपने काम में लग गई। शाम तक अपना काम खत्म करके वो अपने घर चली गई। अगले दिन भी यही हुआ। जब वो वापस खेत में आई तो उसने देखा कि बहुत सारे जामुन के गुच्छे गायब हैं। अरे ये क्या, कल तो मैंने यहाँ बहुत सारे जामुन के गुच्छे देखे थे, पर आज गायब हैं। नहीं नहीं, कोई तो गड़बड़ है। अगर सेठ जी को पता चला तो वो मुझे नौकरी से निकाल देंगे। मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। मैं आज उस चोर को पकड़ कर रहूंगी। रानी चिड़िया ने ठान लिया था कि आज वो जामुन के चोर को पकड़ कर रहेगी। फिर वो अपने काम में जुट गई। शाम हो गई, लेकिन रानी घर नहीं गई। वो खेत में लगे एक बहुत ही बड़े पेड़ के पीछे जाकर छुप गई और अपने पास एक बहुत ही बड़ा डंडा भी रख लिया। आने दे चोर को, आज तो मैं उसे मार मार कर उसकी चटनी बना दूंगी। बड़ा आया मेरे खेत से चोरी करने वाला। आज के बाद वो हिम्मत नहीं करेगा मेरे जामुन चुराने की। रानी चिड़िया ने अपने खेत में नजर गड़ाई हुई थी। आधी रात हो गई थी, लेकिन अभी तक वो चोर नहीं आया था। अरे ये क्या, इंतजार करते करते आधी रात हो गई है, लेकिन वो चोर नहीं आया। रानी चिड़िया थोड़ी परेशान हो गई, लेकिन फिर भी उसने हिम्मत नहीं हारी। वो पूरी रात अपने खेत की निगरानी करती रही। जब सुबह हुई तो वहाँ कुछ परियां आई और उन्होंने जामुन के कुछ गुच्छे तोड़ लिए। अच्छा, तो ये परियां हैं जो मेरी जामुन की चोरियां कर रही हैं। इतना बोलकर जल्दी से गौरी अपने खेत में पहुंची। आप तो परियां हो ना, आप मेरे खेत से जामुन क्यों चुरा रहे हो? अच्छा, तो इस फल का नाम जामुन है। हमारे परीलोक में यह फल नहीं मिलता। हमने इस फल को खाया तो हमें बहुत अच्छा लगा, इसलिए हम ये फल खा रहे हैं। आप लोगों की वजह से मालिक मुझे नौकरी से निकाल देंगे। ऐसा क्यों? आप खेत जो देख रही हो ना, ये मेरा नहीं है, ये सेठ जी का है। मैं यहाँ की नौकरानी हूँ और इस खेत की देख रेख करती हूँ, जिसके बदले मुझे महीने के पैसे मिलते हैं। अगर आपने ये फल खाना शुरू कर दिया तो मालिक मुझे नौकरी से निकाल देंगे। अच्छा, तो ये बात है। हमें कृपया क्षमा कर दीजिए, हमें ये बात पता नहीं थी, पर हम ये जामुन बहुत पसंद है, पर हम आपके साथ न्याय नहीं कर सकते। मेरे पास एक उपाय है। क्या आप हमारे साथ हमारे लोग चलोगी? क्या तुम हमें जामुन की खेती करना सिखा दोगे? तो हम इसके बदले आपको बहुत सारे सोने के सिक्के देंगे।
क्या कहा आपने? सोने के सिक्के? हाँ, सोने के सिक्के। और हमें जामुन की खेती करना भी आ जाएगा, फिर हम जामुन भी नहीं चुराएंगे। ठीक है परियों, मुझे मंजूर है। तब रानी चिड़िया ने अपने साथ कुछ जामुन के बीज लिए और परियों के साथ निकल पड़ी। जब वो उनके लोक में पहुंची तो उसने देखा कि बहुत बड़ा बादलों का बगीचा है और इस बागीचे में बहुत सारे रंग बिरंगे फूल लगे हुए हैं। अरे वाह, यहाँ पर तो बहुत सुंदर सुंदर और रंग बिरंगे फूल हैं। मुझे तो अपनी आँखों पर यकीन ही नहीं हो रहा है। यह बादल जादुई है, एकदम धरती के बगीचे की तरह, जिसमें जो भी बीज लगाओगे उससे रंग बिरंगे फूल निकल आएंगे। और रानी चिड़िया ने उन बादलों में कुछ जामुन के बीजों का छिड़काव किया। उसके बीज छिड़कते ही वहाँ पर कुछ जामुन के पेड़ उगाए। काश धरती पर भी ऐसे जादुई बादल होते तो हमें इतनी मेहनत नहीं करनी होती, खुद पर खुद बीजों से पौधे उगाते। और हाँ, जामुन के पौधों में बहुत सारा पानी देना होता है और उसकी देखरेख भी करनी होती है, कहीं उसमें कीड़े न लग जाएं। रानी की बात सुनकर एक परी ने जादू किया और उसके सामने एक छोटा सा बादल आ गया। ये रोज तुम्हारे जामुन के पौधों को पानी देगा। धरती पर मिट्टी है, इसलिए वहाँ पर कीड़े लगते हैं। यहाँ कीड़े नहीं लगेंगे क्योंकि यहाँ मिट्टी नहीं है। अरे हाँ, आपने बिल्कुल सही कहा, ये तो मैं भूल ही गई थी। तो अब हमें ये बताओ, अब हमें क्या करना है? अब आपको कुछ नहीं करना होगा, बस समय समय पे पानी और खुराक देनी होगी, जिससे इस पर अच्छे जामुन उग जाएंगे। रानी चिड़िया ये सब कह ही रही थी, तभी उसे पास वाले जामुन के पौधों में एक जामुन का गुच्छा उगता हुआ दिखा, जिसे देखकर परिया बहुत खुश हुई और रानी चिड़िया को धन्यवाद कहा और रानी चिड़िया को सोने के सिक्के से भरा एक मटका दिया और रानी चिड़िया को धरती पर भेज दिया। फिर रानी चिड़िया अपने घर आई और अपनी माँ को सारी बात बताई। क्या कहा रानी? ये घड़ा तुम्हें परियों ने दिया है और तुम बादलों में जामुन की खेती करके आई हो? रानी, मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा। आज रानी चिड़िया बहुत खुश थी क्योंकि आज उसे सोने के सिक्के से भरा एक घड़ा मिला था। वो उन सिक्कों में से कुछ सिक्के बेच देती है, जिससे उसे कुछ पैसे और उससे वह एक खेत खरीद लेती है जहाँ वो अपने जामुन की खेती करती है। फिर रानी चिड़िया अपनी माँ के साथ खुशी खुशी रहने लगती है।